साढ़े 5 बजे 6 बजे तू आ रहा अपने टाइम पे, एक टाइम पे आना तू। वो एक टाइम नहीं, गुड्डू से भी लड़ाना है, कामन से तेरे को लड़ाना है, पेट वाले से भी तेरे को लड़ाने हैं, रमेश से भी तेरे को लड़ाने हैं, सबसे तेरे को लड़ाना है। हाँ, सबसे तेरे को लड़ाना है। क्या बनता है, आधे घंटे पहले खड़े बैठ था तू आज तो पहले उठा लेता, तो सबसे पहले खाटो उड़ा के देता, तो कल खाते मिल जाते हैं। हम बिठा के रखे, हम बिठा के रखे।